taking your science, right kids? Now we have already completed our chapter 1. Already hum log apna chapter 1 complete kar chuke. Now we are going to proceed with our second chapter, safety and first aid. तो सेफ्टी मतलब हमारी सेफ्टी. सेफ्टी सिर्फ ऐसा नहीं होता है कि सिर्फ हम अपनी ही सेफ्टी स्कूल में ही देखें, घर पे ही देखें, बट एवरीवेयर वी आर, वेर एवर वी आर गोइंग, वी नीड टू टेक केयर ऑफ आवर सेल्फ. हम कहीं पे भी जाए, हमें हमारी सेफ्टी के लिए देखना ही चाहिए. अगर हम अपनी सेफ्टी नहीं रखेंगे तो गिर जाएंगे, इंजर्ड हो जाएंगे, हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा, तो ये सारी की सारी सिचुएशन होगी. Now in this session I'll help you to understand vocabulary words and meanings. Clear? First of all हम लोग vocabulary words करेंगे और meanings. फटाफट से मैं तीन तीन बार बुलाऊंगी. Just try to speak with me. तो आप इसी chapter के vocabularies मेरे साथ साथ बोलोगे तो habituate हो गए vocabularies के साथ. Clear? Now नंबर वन, सेफ्टी, एस ए एफ ई टी वाई, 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 सेफ्टी. नंबर टू, मेडिसिन, एम ई डी आई C I N E, medicine. M E D I C I N E, medicine. M E D I C I N E, medicine. Number three, heater. H E A T E R, heater. H E A T E R, heater. H E A T E R, heater. Number four, stove. S T O V E, stove. S T O V E, stove. S T O V E, stove. Number five, stairs. S T A I R S, stairs. S T A I R S. Stairs, S T A I R S, stairs. Now number six, desk, D E S K S, desk, D E S K S, desk, D E S K S, desk. Number seven, trip, T R I P, trip, T R I P, trip. T R I P, trip. Now number eight, traffic. T R A double F I C, traffic. T R A double F I C, traffic. T R A double F I C, traffic. Number nine, footpath. F double O T P A T H, footpath. F double O T P A T H, footpath. F double O T P A T H, footpath. Number 10, antiseptic. A N T I S E P T I C, antiseptic. A N T I S E P T I C, antiseptic. A N T I S E P T I C, antiseptic. Number 11, cream. C R E A M, cream. C R E A M, cream. C R E A M, cream. W O U N D, wand. W O U N D, wand. W O U N D, want. Number 13, immediately. A double I, sorry, I double M E D I A T E L Y, immediately. I double M E D I A
T-E-L-Y, immediately. I-M-M-E-D-I-A-T-E-L-Y, immediately. Number 14, bandage. B-A-N-D-A-G-E, bandage. B-A-N-D-A-G-E, bandage. B-A-N-D-A-G-E, bandage. Number 15, injured. I-N-J-U-R-E-D, injured. I-N-J-U-R-E-D, injured. I-N-J-U-R-E-D, injured. Once again, S-A-F-E-T-E-Y, safety. M-E-D-I-C-I-N-E, medicine. H-E-A-T-E-R, heater. S-T-O-V-E, stove. S-T-A-I-R, stairs. D-E-S-K-S, desk. T-R-I-P, trip. T-R-A-F-F-I-C, traffic. F-O-O-T-P-A-T-H, footpath. A-N-T-I-S-E-P-T-I-C, antiseptic. C-R-E-A-M, cream. W-O-U-N-D, wand. I-M-M-E-D-I-A-T-E-L-Y, immediately. B-A-N-D-A-G-E, bandage. I-N-J-U-R-E-D, injured. Safety, medicine, heater, stove, stairs, desk, trip, traffic, footpath, antiseptic, cream, wand, immediately, bandage, injured. तो ये थे हमारे vocabulary words. ये आपको CW में कॉपी करने हैं. Now let's move to meanings. Meanings, device. Number one, device मतलब a tool. कोई भी टेक्नोलॉजी हो, कोई भी टूल हो काम करने की, उसको हम डिवाइस बोलेंगे. कोई भी इलेक्ट्रिक चीज हो, उसको भी हम डिवाइस बोल सकते हैं. Now number two, adult. A person that is fully grown. Adult का मतलब आप लोग क्या हो? Child हो. Adult मतलब जो इंसान already grow हो चुका है, मतलब कि वो बड़ा हो चुका है, हम उसको क्या बोलेंगे? Adult. जो भी kid है, कोई old है, but एक इंसान जो बड़ा हो चुका है, उसको क्या बोलेंगे? Adult. Now number three, harm. Damage or injury. हाँ मतलब damage या तो injury. किसी को harm करना, किसी को नुकसान पहुंचाना, उसको damage हो जाना, उसको injury हो जाना. अगर हम stairs से नीचे उतर रहे हैं, गिर गए, तो हमें injury हो जाएगी, damage हो जाएगा, और हमने अपने आप को harm भी हो गया, तो क्या हुआ? हाँ मतलब damage और injury. किसी को जानबूझ के मारना, तो हमें किसी को इंजर्ड करना, डैमेज करना, तो वो में करना नहीं है. हाँ मतलब डैमेज एंड इंजरी. नाउ नंबर फोर, सिक. सिक मतलब नॉट वेल. सिक मतलब नॉट वेल. अगर हम बीमार हो रहे हैं, बीमार होने वाले हैं, वी आर नॉट फीलिंग गुड, फीवर है, खांसी है, या फिर कोई भी बॉडी पेन हो रहा है, स्टमक पेन हो रहा है, हेडेक हो रहा है, तो ये सारे के सारे क्या है? सिक मतलब हम अच्छे नहीं है. वी आर फीलिंग, हमें कैसे फीलिंग आ रही है? बीमार हो वाली. सिक मतलब बीमार होना, नॉट वेल. नाउ नंबर फाइव, ट्रिप मतलब अ जर्नी. ट्रिप मतलब अ जर्नी. आप बोलते हो ना कि हम ट्रिप में जाने वाले हैं, ट्रिप में जाऊंगा, मतलब एक जर्नी होती है. क्या होती है? एक जगह से दूसरी जगह पे जाने की एक जर्नी होती है. क्या होती है? एक जर्नी. अगर मुझे यहाँ से दीव जाना है, तो क्या मींस के मेरी तो ट्रिप हो गई ना. आपको यहाँ से एसएल वर्ल्ड जाना है, तो वो आपकी ट्रिप हो गई. आप कहीं पे भी जा रहे हो, अगर
एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर, तो आपकी क्या हुई? ट्रिप। ट्रिप मतलब कि एक जर्नी। क्लियर? नाउ नंबर सिक्स, स्टिक। टू फिक्स समथिंग, स्टिक मतलब कोई भी चीज को, एक चीज को फिक्स करना। क्या करना? कोई भी चीज को फिक्स करना। अगर हम लोग गिर गए हैं, यहाँ पे कुछ भी लगा है, तो हम बैंडेज को स्टिक करेंगे, मतलब कि एक चीज को हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। क्या करेंगे? फिक्स करेंगे। यहाँ पे लगा है तो मैं बैंडेज का लेके यहाँ पे रोल करके इसको फिक्स करूंगी। क्या करूंगी? फिक्स करूंगी। यहाँ पे वो स्टिक मतलब ये वाली स्टिक नहीं, यहाँ पे स्टिक मतलब टू फिक्स समथिंग, ये वाली स्टिक नहीं, यहाँ पे स्टिक मतलब टू फिक्स समथिंग। हंट, टू फील पेनफुल। हर्ट मतलब टू फील पेनफुल। अगर हम हर्ट हो रहे हैं, अगर हमें किसी ने हर्ट किया, मतलब हर्ट करना मतलब कि हम पेन में, क्या है? पेन में। अगर हम गिर चुके हैं, हमें लगा है, तो मतलब कि हम हर्ट है। क्या है? मतलब कि हम हर्ट है, तो हमें हर्ट होंगे, हमें लगा है तो, बट नेचुरल है, पेन होगा हमें। पेन मतलब दर्द होना, पेन मतलब दर्द होना। क्लियर? हर्ट मतलब पेनफुल, पेनफुल मतलब हमें कोई भी चीज का दर्द आना। क्लियर? नाउ नेक्स्ट, इंजर्ड। पीपल हु हैव बीन हर्ट। इंजर्ड मतलब कि कोई इंसान ऐसा कि वो ऑलरेडी हर्ट हो गया है। अब हम लोगों के बात करें, किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, कोई साइकिल से गिर जाता है, किसी के साथ कोई स्टेप से गिर जाता है, कोई कहीं पे चढ़ने जाता है फिर गिर जाता है, तो इसका मतलब कि आप ऑलरेडी इंजर्ड हो चुके हो, आपको ऑलरेडी लगा है। अगेन आई एम रिपीटिंग, पीपल हु हैव बीन हर्ट, कि एक इंसान ऑलरेडी हर्ट हो चुका है, उसको क्या बोलेंगे? इंजर्ड। क्लियर? नाउ नेक्स्ट, एड मतलब कि कोई, फर्स्ट एड हम बोलते हैं, राइट, कि एक हेल्प बॉक्स होता है जिससे हम इंसान की हेल्प कर सकते हैं। क्लियर? नाउ लास्ट वन, एंटीसेप्टिक क्रीम। अ क्रीम दैट किल्स जर्म्स इन अ वॉन्ट टू प्रिवेंट इन्फेक्शन, कि एक ऐसी क्रीम होती है जो जर्म्स को किल करती है और इन्फेक्शन से हमें बचाती है। अगर हम गिर चुके होते हैं और हम सोफ्रामाइसिन का इस्तेमाल करते हैं, इसका मतलब कि आप गिर चुके हैं, उसमें लगा है, मतलब कि जर्म्स भी आ सकते हैं और इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो इन सारी चीजों को हमें रोकना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? एंटीसेप्टिक क्रीम लगाना जरूरी है। क्या लगाना जरूरी है? एंटीसेप्टिक क्रीम लगाना जरूरी है। अगर हम एंटीसेप्टिक क्रीम नहीं लगाएंगे तो हम इन्फेक्टेड हो जाएंगे। इन्फेक्टेड हो जाएंगे फिर डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, और डॉक्टर वहां पे कुछ वो पर्स हो जाएंगे, और फिर उसकी सारी की सारी ट्रीटमेंट डॉक्टर स्टार्ट करेंगे। तो ऐसा करना नहीं है। अगर हम गिर जाते हैं, हमें लग जाता है, इन्फेक्शन से बचने के लिए व्हाट वी आर सपोज टू अप्लाई ऑन आवर इन्फेक्टेड प्लेस? एंटीसेप्टिक क्रीम। क्लियर? अगेन आई एम रिपीटिंग नाउ, डिवाइस, अ टूल। एडल्ट, अ पर्सन दैट इज फुल्ली ग्रोन। नंबर थ्री, हार्म, डैमेज और इंजरी। नंबर फोर, सिक मतलब नॉट वेल। नंबर फाइव, ट्रिप, अ जर्नी। नंबर सिक्स, स्टिक, ये वाली स्टिक नहीं, स्टिक मतलब टू फिक्स समथिंग। क्लियर? हर्ट, टू फील पेनफुल। इंजर्ड, पर्सन हु हैव बीन हर्ट, ये ऑलरेडी हर्ट हो चुका है। एड मतलब हेल्प। एंटीसेप्टिक क्रीम, अ क्रीम दैट किल्स इन अ वॉन्ट टू प्रिवेंट इन्फेक्शन। क्लियर? तो ये थे हमारे मीनिंग्स। यहाँ पे आप स्क्रीन में देख रहे होंगे मीनिंग्स। क्लियर? क्लियर? इसी सेशन के बाद मैं आपको पीडीएफ अटैच करके सेंड करूंगी। क्या करूंगी? पीडीएफ अटैच करके सेंड करूंगी। आपका होमवर्क क्या रहेगा? ये वोकैबुलरी वर्ड्स
और मीनिंग्स आपको CW में कॉपी करने, कब कॉपी करने, कहाँ कॉपी करने, एक तो CW में कॉपी करने, बट when you have completed your first chapter, after that you need to start chapter number 2. आप लोग जब अपना first chapter complete कर चुके हो, उसके बाद ही आपको chapter number 2 start करना है. और दीदी ने जिस वे में लिखा है, उसी वे में आपको CW बनानी है. Clear kids? तो अभी इसी chapter में हम लोगों ने safety और first aid के बारे में पढ़ेंगे. अभी next सेशन में, सेशन टू में व्हाट वी आर गोइंग टू डू, सेफ्टी रूल्स एट होम, कि हमें कैसे सेफ्टी रखनी है अपने घर पर, तो ये हम नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे. सो बाय केयर.